बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बिस्मिल्लाह घरेलू चैनल के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, आज हम जो रेसिपी आपके सामने लेकर आए हैं वो है चिकन और ये गवार की फली की। तो हम ये दोनों मिक्स करके बनाएंगे। तो ये देखिए, हमने गवार की फली को काट लिया है और धो लिया है, चिकन को भी हमने धो लिया है। साथ साथ हम आपको बताते जाएंगे कि किस तरीके से हमने बनाना है। ये देखिए नाज़रीन, हमने ये इसमें एक डेगची में, एक पतीले में जो है वो ऑयल डाल के और इसमें हमने प्याज रख ली, ब्राउन होने के लिए रख दिए। जब भी ब्राउन हो जाएगी तो इसमें हम चिकन डालेंगे। ये देखिए अभी भुनी हुई है, ये देखिए ये अच्छी तरीके से ब्राउन हो जाएगी, हम इसमें चिकन डालेंगे। ये हमारी प्याज ब्राउन हो चुकी है, ये देखें। अब इसमें हम ये चिकन डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हुए। जी नाज़रीन, ये देखें चिकन जो है ना अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है। देखिए जब चिकन थोड़ी सी ये इस तरीके से गोल्डन हो जाए तो ये इसका मतलब ये फ्राई हो चुकी है। इसने जो है वो ऑयल को छोड़ दिया है देगचे में, ठीक है। ये हो गया। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर डालेंगे। तो देखिए नाज़रीन, ये हमने इसमें 3 अदद टमाटर डाले हैं। टमाटर के साथ ही हम ये 1 पाव दही भी इसमें डाल देंगे। नाज़रीन, ये जो हम बना रहे हैं इसमें 1 किलो हमने चिकन ली है और 1 किलो ही हमने फली ली है, तो इसलिए इसमें ये ज़्यादा मिकदार में बना रहे हैं। तमाम चीज़ें भी ज़्यादा मिकदार में डालेंगी। आप अपने हस्बे मंशा आप चीज़ें डाल सकते हैं। आपको मालूम है कि 1 किलो में 1-1 चम्मच ही चीज़ें डलती हैं। जैसे मिसाल के तौर पे आपने मिर्चें डाली, नमक डाली, सब चीज़ें 1-1 चम्मच डालेंगे, लेकिन यहाँ पर हम थोड़ी ज़्यादा मिकदार में डालेंगे। तो ये देखें, ये दही भी हमने इसमें 1 पाव डाल दिया, ठीक है। साथ में हमने ये मसाला जात भी ले लिए, देखें। नमक है, पिसा हुआ धनिया है, कलौंजी, मिर्चें हैं, ये हल्दी है। ये तमाम चीज़ें हमने अपने अकॉर्डिंग डाली है, आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, ये नाज़रीन इन तमाम चीज़ों को मिक्स करने के बाद थोड़ा सा हम इसको भूनेंगे। नाज़रीन, ये देखें, जो हमने टमाटर और दही इसमें डाला था, ये तमाम चीज़ें इसमें मेल्ट हो चुकी है। ये देखें अच्छी तरीके से भुन चुका है। इसके बाद हम इसमें ये फली, ये देखें, ये सारी फली में इसमें डाल देंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करते हुए। नाज़रीन, फलियाँ हमें खानी चाहिए। ये तो गवार की फली है, सेम की फली, लोबिया की फली, जितनी भी फलियाँ होती हैं वो हमें सब इस्तेमाल करनी चाहिए। सब में कोई ना कोई अल्लाह ताला ने फ़ायदा रखा है। देखिए, इसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगे और आधे घंटे तक गलने के लिए छोड़ देंगे। फली भी गल जाएगी और चिकन भी इसमें गल जाएगी। ये देखें, ये हमने इसमें थोड़ा पानी डाल दिया, तकरीबन 1 गिलास पानी डाल दिया हमने। इन दोनों को मिक्स कर देंगे और इसको आधे घंटे के लिए गलने के लिए छोड़ देंगे। जी नाज़रीन, ये देखिए, हमने इसमें पानी डाला था गलाने के लिए। अब आधा घंटा से गल चुका है। देखिए सब अच्छी तरीके से गल भी चुका है और भुन भी चुका है। ये देखें, जब किसी भी हंडिया में जब ये ऑयल इस तरह नज़र आ रहा होता है, इसका मतलब ये होता है कि वो खाना अच्छी तरीके से भुन चुका है। देखें अच्छी तरीके से ये यहाँ पे ऑयल दिख रहा है आपको। ये अच्छी तरीके से भुन चुका है। अब हम इसमें और ज़्यादा इसमें जायका लाने के लिए, ये देखें, ऊपर से ही हम ये हरी मिर्ची डालेंगे। ये ज़ीरा है, ज़ीरा हम डाल देंगे। देखें, काली मिर्च, काली मिर्च पाउडर है, देखें, ये हमने इसमें डाल दिया। इसको हम मिक्स कर लेंगे और देखिए ये पहले भुन चुका है अच्छी तरीके से। जी नाज़रीन, ये देखें, ये चिकन और फली ये बन के तैयार हो चुकी है। बहुत मज़ेदार बनी है। हमें उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी आज की बहुत पसंद आई होगी। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपका हामिद और